बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू शीज़ कुकिंग कॉर्नर। तो क्या हाल है आप सबके, कैसे हैं आप सब? तो जी आज हम अपने किचन में बना रहे हैं खशखाश टी यानी खशखाश की चाय, जो बहुत ही मुफीद है आपके नज़ला ज़ुकाम खांसी में, उसको दूर करता है। तो आपने कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताना है और जी फुल वॉच कीजिएगा वीडियो को, ये किस तरह से रेडी होती है स्किप किए बगैर देखिएगा। अगर मेरी वीडियोज़ आपको अच्छी लगती हैं तो लाल सब्सक्राइब के बटन को प्रेस कीजिएगा, इससे ये होगा कि सबसे पहले मेरी रेसिपीज़ आपको मिल जाएंगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।